નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મારી યુટ્યુબ ચેનલ વિદ્યાદીપમાં આપ સૌનું હાર્દિક સ્વાગત છે મિત્રો આજના વિડીયોની અંદર આપણે ધોરણ દસ વિષય છે હિન્દી તેમાં બીજા સેમેસ્ટરમાં પાઠ બાવીસ આ પાઠનું નામ છે ભીતરી સમૃદ્ધિ આ પાઠના સ્વાધ્યાયનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આજે આપણે આ વિડીયોની અંદર મેળવીશું વિદ્યાર્થી મિત્રો જો તમે મારી ચેનલમાં નવા હોય તો મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો વિડીયો લાઇક કરો શેર કરો અને બેલ નોટિફિકેશન આઈકોન ઓન કરો જેથી આગળના દરેક નવા વિડીયોની નોટિફિકેશન તમારા મોબાઈલની સ્ક્રીન પર મળી શકે તો ચાલો વિદ્યાર્થી મિત્રો શરૂ કરીએ ધોરણ વિષય છે હિન્દી તેમાં બીજા સેમેસ્ટરનો પાઠ બાવીસ આ પાઠનું નામ છે ભિતરી સમુ સમૃદ્ધિ સ્વાધ્યાય તેમાં પેલો પ્રશ્ન નિમ્નલિખિત પ્રશ્નો કે નીચે દે ગઈ વિકલ્પો મેં સહી વિકલ્પ ચૂંટણી ઉત્તર લીખીએ પેલો પ્રશ્ન किसके बढ़ने पर जीवन भक्ति कम हो जाती है तो जवाब ऑप्शन अ द्रव्य भक्ति बीजो प्रश्न नगर के खंडहरों से मिले एक नरकंकाल मुट्ठी में क्या था तो जवाब में से ऑप्शन ब सोना त्रीजो प्रश्न मनुष्य अंदर से कब तक अमीर था तो जवाब में से ऑप्शन ड पैसों की खोज नहीं हुई थी तब तक चौथो तो प्रश्न इनमें से वनस्पति विज्ञान का महान पंडित कौन बन गया तो जवाब मानसे ऑप्शन क डंकन ત્યાર પછી प्रश्न नंबर 2 निम्नलिखित प्रश्नों के एक-एक वाक्य में उत्तर लिखिए पहला प्रश्न है लोग अंतःकरण की अमेरिकी सुगंध कब खो देते हैं जवाब जब लोग अमीर बनने के कृत्रिम चाव में फंस जाते हैं तब वे अंतःकरण की अमेरिकी सुगंध खो देते हैं बीजो प्रश्न सुख का जादूगर और शांति का डकैत कौन सा है जवाब धन सुख का जादूगर और शांति का डकैत है तीजो प्रश्न आज जीवन का नियंत्रक परिबल कौन है जवाब आज जीवन का नियंत्रक परिबल धन है चौथा प्रश्न अमीर धन कैसे कमाता है जवाब लेखक के अनुसार अमीर दूसरों को उल्लू बनाकर धन कमाता है त्यारछी प्रश्न नंबर त्रन निम्नलिखित प्रश्नों के दो तीन वाक्यों में उत्तर लिखिए पहला प्रश्न है तृष्णा को परंपरागत डाकू रानी क्यों कहा गया है जवाब डाकू का उद्देश्य किसी भी प्रकार से दूसरे का माल अस्बाब लूटना होता है इसी तरह अप्राप्य वस्तु को पाने की तीव्र इच्छा तृष्णा का उद्देश्य भी एन केन प्रकार वांछित वस्तु पाना है इसमें उन्हें कोई बुराई नजर नहीं आती इस तरह डाकू और तृष्णा में कोई अंतर नहीं होता इसीलिए तृष्णा को परंपरागत डाकू रानी कहा गया है। ત્યાર પછી બીજો પ્રશ્ન व्यापारी ने अपनी अंतिम सांस लेने लेते समय रुपयों की थैली मजबूती से हाथ में क्यों पकड़ रखी थी? जवाब ત્યાર પછી ત્રીજો પ્રશ્ન आज वास्तविक धन कौन-कौन से गुण में है क्यों जवाब आज वास्तविक धन मनुष्य के सहदयता आत्मीयता आशा उल्लास तथा प्रेम आदि गुणों में है इन गुणों के द्वारा जो धन प्राप्त होता है वह चिरस्थाई होता है जबकि द्रव्य के रूप में कठिन परिश्रम से अर्जित किया गया धन स्थाई नहीं होता चौथा प्रश्न आज मनुष्य के वृत्ति व प्रवृत्ति दोनों ही भ्रष्ट हो क्यों भ्रष्ट क्यों हो गई है जवाब पांचवा प्रश्न डंकन ने जीवन से क्या संदेश मिलता है डंकन एक गरीब बुनकर के पुत्र होने के बावजूद अपनी प्रबल इच्छा शक्ति से वनस्पति शास्त्र के विद्वान बने उनकी प्रतिभा और खराब आर्थिक स्थिति को देखकर अनेक लोगों ने उनको बड़ी-बड़ी रकम के चेक भेजे वह पैसे डंकन ने प्राकृतिक विज्ञान के विद्यार्थियों के कल्याण में लगा दिए उनके जीवन से यह संदेश मिलता है कि धन का उपयोग गरीबों की सहायता तथा अच्छे कार्यों के लिए करना चाहिए प्रश्न नंबर चार निम्नलिखित प्रश्नों के चार पांच वाक्यों में उत्तर लिखिए पेलो प्रश्न छे पोम्पी नगर के खंडहरों के कंकाल और एक व्यापारी के हाथ में अंतिम समय तक क्या था क्यों जवाब पोम्पी नगर के खंडहरों में खुदाई करते ही समय एक नरकंकाल मिला था उसकी मुट्ठी को बड़ी मुश्किल से खोला जा सका मुट्ठी खोलने पर पता चला कि मृत व्यक्ति की मुट्ठी में सोना था ठीक इसी प्रकार इसी शहर के एक व्यापारी ने अपने अंतिम सांस लेते समय तकिये के नीचे से पैसों से भरी हुई थैली बाहर निकाली थी जब तक उसके प्राण निकल नहीं गए तब तक उसने उस तब तक उसने उसे मजबूत से पकड़ रखा था इससे उनमें धन के प्रति मोह की भावना दिखाई देती है जिन्हें वे हमेशा संभाल कर रखना चाहते थे प्रश्न डंकन वनस्पति शास्त्र का महापंडित कैसे बना जवाब त्रीजों प्रश्न भारत के महापुरुषों को किचड़ में खिलने वाले कमल क्यों कहा है जवाब भारत में अनेक महापुरुष है उन्होंने उन्होंने गरीबी अभाव कठिनाइयों में अपने जीवन की शुरुआत की थी इसके बावजूद उन्होंने अपने अपने क्षेत्रों में अपना मूल्यवान योगदान दिया है धन की समस्या कभी उन्हें आड़े नहीं आई धन के लिए उन्होंने कभी ऐसा कोई काम नहीं किया जिससे उनको लज्जित होना पड़ा हो धन के लालच में उन्होंने कभी अपनी नियत खराब नहीं की है उनके हृदय अभाव और कठिनाइयों से जुड़कर उन्होंने ऐसे कार्य कर दिखाए जिनके बल पर वे महापुरुष कहलाए इसीलिए उन्हें से निकलने वाले कमल कहा गया है त्यारछी चौथो प्रश्न बाहर ही नहीं अंदर से श्रीमंत अथवा अमीर बनना ही पैसा पचाने की कला है समझाइए जवाब अलो त્યાર પછી પ્રશ્ન નંબર 5 નિમનલખિત કથનોકો સમજાય પેલું ધન સુખ કા સાધુગર ભી હે ઓર શાંતિ કા ડકેત ભી જવાબ ત્યાર પછી બીજો પ્રશ્ન પહેલે ત્યાગ દ્વારા આનંદ કે પ્રાપ્તિ હોતે થે અબ ભોગને કે બાદ ફેક દેના મૂળ મંત્ર હો ગયા હે તેમનો જવાબ અહી છે त्रीजो प्रश्न आज जीवन में धन ही जीवन का नियंत्रक परिबल बन गया है जवाब आज के जमाने में धन बहुत महत्वपूर्ण हो गया है चाहे छोटा काम हो या बड़ा बिना धन के उसे पूरा नहीं किया जा सकता गरीब आदमी को अपना और अपने परिवार का पेट पालने और तन दखने के लिए धन की आवश्यकता होती है अमीर आदमी को और धनिक अमीर बनने के लिए धन की जरूरत होती है आज के मनुष्य की वृत्ति और प्रवृति दोनों ही भ्रष्ट हो गई है इस तरह आज धन की ही जीवन का नियंत्रक परिबल अनुसार लिखिए पहलो प्रश्न मुहावरो का अर्थ देकर वाक्य में प्रयोग कीजिए पहलू छ चैन की, की सांस लेना तो तेनो अर्थ से संकट आदि से छुटकारा पाना वाक्य लगातार तीन वर्षों के अकाल के बाद इस साल मुसलाधार वर्षा होने पर किसानों ने चेन की सांस ली बीजू है खून पसीना एक करना तो अर्थ से घोर परिश्रम करना वाक्य रमेश ने खून पसीना एक करके डॉक्टर बनने का सपना पूरा किया तीजू है धजिया उड़ाना तो अर्थ से टुकड़े टुकड़े कर देना वाक्य हमारी सेना ने दुश्मनों की धजिया उड़ा दी चौथु तो फिदा होना तो अर्थ से आसक्त होना वाक्य श्री कृष्ण की मुरली पर सारा ब्रज फिदा हो गया पांचमू छे उल्लू बनाना तो तेनो अर्थ हशे मूर्ख बनाना वाक्य नौकर सेठ को उल्लू बनाकर तिजोरी खाली कर गया त्यार पछी बीजो प्रश्न दिए गए शब्दों के विशेषण बनाइए अमीर अमीरी परिवार पारिवारिक अभिमान अभिमानी परिश्रम परिश्रमी दिन दैनिक दर्शन दर्शनीय त्यार पछी त्रीजो प्रश्न दिए गए शब्दों से भाववाचक बनाइए મનુષ્ય મનુષ્યતા ડાકુ વ્યક્તિત્વ દુર્બલ દુર્બલતા પાઠ બાવીસ તેમના સ્વાધ્યાયનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન પૂરું કરીએ છીએ આગળના પાઠના સ્વાધ્યાય સંપૂર્ણ સોલ્યુશન મેળવવા માટે મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી મળીશું પાઠ ત્રેવીસ ની અંદર ત્યાં સુધી આવજો